सामने भाई मारुति की बलेनो, और बलेनो के अंदर भाई क्या है कि भाई लोगों की कंप्लेंट आती रहती है भाई गाड़ी मजबूत नहीं है, फीचर नहीं देते भाई मारुति वाले। और क्या है कि जो इसके फायदे बताते हैं वो क्या है कि भाई इसमें जो गाड़ी स्टार्ट करते हैं भाई आवाज़ बिल्कुल नहीं आती भाई, क्योंकि लोग मानते हैं भाई पेट्रोल की गाड़ी है। ऐसा नहीं है भाई, पेट्रोल की गाड़ी है। मैं आपको दिखा देता हूँ क्योंकि इंजन की आवाज़ क्यों नहीं आती भाई। वो होता है भाई इंजन की आवाज़ इसके कारण नहीं आती भाई। मैं इसको लगा के दिखा देता हूँ आपको। जो ये चीज़ है ना भाई, ये वो इंजन की आवाज़ इसकी वजह से नहीं आती, ना कि पेट्रोल की गाड़ी की वजह से। ये लगा होता है इसलिए इंजन आवाज़ नहीं करता भाई।